हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय चैनल HR फार्मेसी। सो फ्रेंड्स, आज हम लेकर के आए आपके लिए एक न्यू टॉपिक। उस टॉपिक का नाम है फ्रेंड्स, आज हम आपको बहुत सारी सिरपों के बारे में सारी जानकारी इस वीडियो में प्रोवाइड कराएंगे। जैसे कि फ्रेंड्स, इसमें कौन सा कंपोजिशन मिक्स किया गया है, इसका क्या ब्रांड नेम है और क्या यूज है, इन सारी बातों की जानकारी आज हम आपको इस वीडियो में प्रोवाइड कराएंगे। फ्रेंड्स, हमारी पहली सिरप का नाम है नेरी सिरप। यह एक आयुर्वेदिक सिरप है। डोज की बात करें तो दोस्तों, इन एडल्ट डोज 10 ml BD 10 ml दिन में 2 बार। इन चिल्ड्रन डोज 5 ml BD 5 ml दिन में 2 बार। फ्रेंड्स, अब हम बात करते हैं इसके यूज की बात करें तो फ्रेंड्स, किडनी स्टोन, UTI इन्फेक्शन, किडनी डिसीज़। फ्रेंड्स, हमारी सेकंड जो सिरप है उसका नाम है डेक्सोरेंज। यह इसका ब्रांड नेम है। कंपोजिशन की बात करें तो फ्रेंड्स, फेरिक अमोनियम सिट्रेट, साइनोकोबालामिन, फोलिक एसिड, ये 3 कंपोजिशन इस सिरप में मिक्स किए गए हैं। डोज की बात करें तो फ्रेंड्स, इन एडल्ट डोज 5 ml BD खाना खाने के बाद। इन चिल्ड्रन डोज 5 ml BD खाना खाने के बाद। फ्रेंड्स, अब हम बात करते हैं इस सिरप के यूज की बात करें तो फ्रेंड्स, एनीमिया, खून की कमी हो जाने पर इस सिरप को दिया जाता है। लो हीमोग्लोबिन कम हो जाने पर इस सिरप का यूज किया जाता है। फ्रेंड्स, अब हम बात करते हैं अपने थर्ड सिरप की बात करें तो दोस्तों, जिंकोविट, यह इसका ब्रांड नेम है। डोज की बात करें तो फ्रेंड्स, इन एडल्ट डोज 10 ml BD 10 ml दिन में 2 बार। इन चिल्ड्रन डोज 5 ml BD 5 ml दिन में 2 बार। फ्रेंड्स, अब हम बात करते हैं अपने फोर्थ सिरप की बात करें तो दोस्तों, आर्बिटोन, यह इसका ब्रांड नेम है। कंपोजिशन की बात करें तो फ्रेंड्स, विटामिन B12, फोलिक एसिड, आयरन, ये 3 कंपोजिशन इस सिरप में मिक्स किए गए हैं। फ्रेंड्स, अब हम बात करते हैं डोज की बात करें तो दोस्तों, इन एडल्ट डोज 5 ml BD 5 ml दिन में 2 बार। इन चिल्ड्रन डोज 5 ml BD 5 ml दिन में 2 बार। फ्रेंड्स, अब हम बात करते हैं इस सिरप के यूज की बात करें तो दोस्तों, लो हीमोग्लोबिन कम हो जाने पर इस सिरप का यूज किया जाता है। एनीमिया, खून की कमी हो जाने पर इस सिरप का यूज किया जाता है। फ्रेंड्स, अब हम बात करते हैं अपने फिफ्थ सिरप की बात करें तो दोस्तों, साइपोन सिरप, यह इसका ब्रांड नेम है। कंपोजिशन की बात करें तो फ्रेंड्स, सॉर्बिटॉल, सेप्रोहेप्टाडीन, ट्राइकोलिन, यह सारे कंपोजिशन इस सिरप में मिक्स किए गए हैं। डोज की बात करें तो फ्रेंड्स, इन एडल्ट डोज 5 ml BD 5 ml दिन में 2 बार। इन चिल्ड्रन डोज 2 से 5 ml दिन में 2 बार। फ्रेंड्स, अब हम बात करते हैं यूज की बात करें तो फ्रेंड्स, इंक्रीज एपेटाइट, भूख को बढ़ाने में इस सिरप का उपयोग किया जाता है। इंक्रीज वेट, वजन को भी बढ़ाने में इस सिरप का उपयोग किया जाता है। फ्रेंड्स, इन सारी सिरप का यूज आप किसी भी डॉक्टर की सलाह लेकर ही करें। फ्रेंड्स, हमारे द्वारा दी गई जानकारी आपको कैसी लगी? अगर अच्छी लगी हो तो हमारे चैनल को सपोर्ट जरूर करें। थैंक यू सो मच।